इस दुनिया में हर इंसान के अंदर कोई ना कोई कमज़ोरी ज़रूर होती है और वो कमज़ोरी हमेशा उसे आगे बढ़ने से रोकती है। जूते में कंकड़ हो तो आगे बढ़ना मुश्किल होता है, लेकिन मन में कमज़ोरी हो तो कामयाब होना मुश्किल होता है। इसलिए समय रहते उस कमज़ोरी का पता लगा के दूर कर देना ही बेहतर है। स्टूडेंट की कमज़ोरियों में से एक है मैथ की कमज़ोरी। इसलिए जिसका कैलकुलेशन मैथ वीक है उसे ये बुक जरूर खरीदनी चाहिए। इस बुक का नाम है इंस्पेक्टर चालीसा। वैसे तो ये बुक एसएससी सीजीएल ग्रुप डी कैट मैथ के लिए बनाई गई है, लेकिन स्पेशली ये बुक हर एक स्टूडेंट के पास होनी चाहिए। आप इस बुक पे जोड़, घटाना, गुणा, भाग और सारे कैलकुलेशन का अभ्यास कर सकते हो।